हाल चाल हम कहा थी वो दिन तो हर दुकाने जो हम चाह पिया लाली तो मैं 100 का नोट दे ले आई तू पैसा में ना फेर दे रहा हम काली यही तो हमसे ले ली तो कैसे पैसा पा जाए हमारे कैसे पा जाए हम तो हर 25 रुपया भाई लाल चावा पी ले आली नमकीनिया हमारे कहाँ चाहे दुकान चले कुछ हमें बिना चिल्ला में तो टोक लिए चाहे दुकान चले ले तब का कुछ 75 रुपया लावा था निकाला 75 रुपया देवा भूल जाइए बिना बात कर चाह पानी कहा का चाह पानी पिला तोर दुकानिया पे चल दुकान बता हमारे चला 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 आवा आवा